वो भाई, ओ भाई। ओके गाइस, सो अभी यहाँ पे है अपने पास पैंडोरा का कॉस्मिक बाइट का कीबोर्ड एंड मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो इसको ओपन करेंगे तो शुरुआत करते हैं। लेट्स गो। कुछ इस तरीके से दिखता है ये बॉक्स। ठीक है, इसमें अपने को मिलते हैं ये स्विचेस, देख सकते हो। इसको रखेंगे साइड में। ये टूल जिससे वो की निकलती है, मैनुअल है कैसे क्या यूज़ करना है क्या नहीं, और ये ही अपना कीबोर्ड। तो ये कीबोर्ड को होने जा रहा है। लेट्स गो ब्रो, दिस इज कूल। ठीक है, ऐसा कुछ आवाज़ है इसका। बस इसके अंदर बस इतना ही है। जो पिन आती है वो यूएसबी पिन है, और इसको लगाएंगे और देखेंगे। अंदर से आप स्विच देख सकते हो, पीछे से कुछ ऐसे दिखता है। और हाँ, इसको यहाँ पे भी रबर है, यहाँ पे रबर है, और ये बटन ओपन होता है ताकि आप इसको रख सको सीधा नीचे। इस तरह बस इतना आता है। ये इतना छोटा है। अगर हम बात करें तो ये 1 फीट होता है, तो ये 1 फीट जितना ही है। 1 फीट तो ये है। वो भाई साहब क्या। वो भाई, ओ। सेक्सी लाइट लगी है इसकी। वन साइडेड स्विच टू गॉड मोड। ये